हेलो हेलो। तो मेरे पास ये रेड गियर शैडो ब्लेड मैकेनिकल कीबोर्ड था, जो कि मैं 7-8 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। लेकिन उसमें अभी मुझे 2 दिन से एक प्रॉब्लम आ रही थी कि मैं बटन्स जो है वो, 1 मिनट में इसकी लाइट बंद कर दूँ। हाँ, तो बटन है, मैं एरोस की मेरे चल रहे थे, एक दबाने पे दूसरा भी काम कर रहा था और ये बहुत प्रॉब्लम दे रहा था। कभी मेरा वॉल्यूम अप हो जा रहा था, कभी वॉल्यूम डाउन हो जा रहा था। तो मुझे प्रॉब्लम आ रही थी इतने में, तो मैंने सोचा इसको खोल के साफ़ करे। तो साफ़ किया तो भी नहीं चला, और इसमें मैंने थोड़ा ऐसे ही टेस्टिंग की, कुछ भी रैंडम सी, वो कुछ समझ में नहीं आ रहा था। तो मैंने देखा कि मेरा दो, ये जो आरजीबी की एलईडीज़ है, मेरे दो कीज़ की नहीं जल रही थी, इसकी की और इसकी की, और मुझे प्रॉब्लम भी यहीं पे आ रही थी। तो मैंने क्या किया, मैंने अपने शोल्डर से, अपने, इसको मैं शोल्डर बोलता हूँ, तुम पता नहीं क्या बोलते हो रहेंगे। तो उससे मैंने क्या किया, मैंने एलईडी निकाल दी। ये एलईडी और ये एलईडी, जो जो एलईडी बंद थी वो मैंने निकाल दी, और अब ये अच्छी तरह काम कर रहा है। तो अभी मैं जाऊँ, पहले मेरा आवाज़ भी बढ़ जा रहा था इससे, अब नहीं हो रहा। सिंगल की मतलब एक बार में एक की दब रही है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।